हेलो गाइस, राधे राधे। कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आशा करती हूँ अच्छे ही रहना, और हम भी बहुत अच्छे हैं। और आज है सावन का पहला व्रत, तो मैंने बनाई है आलू टमाटर की सब्जी और बनाई है पूरी। तो मेरी सब्जी हो गई है रेडी। इधर मैंने निकाल लिया आटा, आटे में डाला है नमक और थोड़ा सा अजवाइन डाल के आटा कर दिया है मैंने रेडी। तो ये देखिए आटा रेडी हो गया है मेरा। अब बना लिए मैंने इसमें पूरियाँ। तो गाइस देखो मेरी पूरियाँ फूल गई हैं, फूली फूली सी पूरियाँ बनाई हैं। और मैंने बनाया है खीर, और खीर की वीडियो मैं शूट नहीं कर पाई, सॉरी उसके लिए।